यावल तालुका काँग्रेस अल्पसंख्याक आघाडीचे तालुकाध्यक्ष बशीर परमान तडवी हे नुकतेच राजस्थान येथील अजमेर शरीफ दरगाहवर गेले होते या दरगाहवर गेल्यानंतर त्यांनी येथील काही ठिकाणी भेट देऊन तेथील माहिती तेथील मुजावर यांच्याकडून जाणून घेतली आहे हजरत मीरा सय्यद हुसेन मशिदी तारागड येथे त्यांनी तेथील खिदमतगार सलमानभाई यांच्याशी चर्चा केली तसेच अजमेर शरीफ भागातील विविध दरगाहांमध्ये जाऊन त्यांनी तेथील माहिती संकलित केली ती माहिती यावल न्यूजच्या माध्यमातून आम्ही आमच्या प्रेक्षकांपर्यंत पोहोचवत आहोत नमस्कार शिक्षण म्हणजे फक्त वही पेन नव्हे तर बुद्धीला सत्याकडे भावनेला माणूस व शरीराला श्रमाकडे नेण्याचा मार्ग म्हणजे शिक्षण आणि असे शिक्षण देणारी एकमेव शाळा म्हणजे सरदार वल्लभभाई पटेल इंग्लिश मीडियम स्कूल आपल्या या स्कूल मध्ये नर्सरी ते दहावीच्या ऍडमिशन चालू झाल्या आहेत एकोणीस वर्षांपासूनची असलेली विश्वसनीय शाळा सर्व पालक वर्गाला पर परवडणारी माफक फी तसेच मर्यादित विद्यार्थी संख्या शाळेची स्वतंत्र व प्रशस्त इमारत खेळण्यासाठी स्वतंत्र प्ले ग्राउंडची व्यवस्था उपलब्ध स्कूल बस सेवा व पिण्यासाठी आरोचे शुद्ध पाणी प्रत्येक वर्षी विज्ञान प्रदर्शनाचे आयोजन येता नर्सरीच्या ऍडमिशन सोबतच शैक्षणिक साहित्यांचे मोफत वाटप आजच आपल्या पाल्याचा प्रवेश निश्चित करा तरी इच्छुक पालकांनी या नंबरवर आपला संपर्क साधावा धन्यवाद हमें तारागढ़ पे आए आप पत्थर के मालूम बता सकते हैं ये हम कौन से पे तारागढ़ की जगह है पे तारागढ़ का रास्ता है ऊपर जाने राजस्थान का राजस्था। बाबा के ऊपर गिराया था जादूगर ने नमाज के टाइम के ऊपर यहाँ पे नमाज पढ़ रहे थे नीला सीज हुसैन सरकार के ऊपर जादूगर ने पत्थर नमाज के टाइम पे जादू से काट के गिराया था जब तक यहाँ सरकार नमाज पढ़ थे ये पत्थर उनके सर पे घूम जाएगा जब तो सरकार ने नमाज़ ख़त्म करा दो विद्यात उठाया ये पत्थर सरकार के ऊपर गिरने लगा सरकार ने पत्थर से बोला तू अल्लाह की तरफ का भेजा हुआ है अल्लाह के रसूल का भेजा हुआ है तो हम पे गिर जा इंसान ने जादू का भेजा हुआ है तो उधर रुक जा पत्थर में जो आवाज़ आया कि हूँ तो मैं इंसान जादू का भेजा हुआ लेकिन बेसारे हूँ सहारा चाहता हूँ मैं ज़मीन पर हूँ ना आसमान पर हूँ सरकार ने इशारा करा नीचे आया तो दो उंगड़ी का सहारा दिया दूसरा चाबुक था चाबुक का सहारा दिया घोड़े ने बोला तो घोड़े ने अपने घुटने का सहारा दिया ये जादू के पत्थर के नाम जानते हैं लोग इसको यही जादूगा पत्थर अगर शिल्ला यही है कैसे तारागढ़ पर ये मीरा सैयद हुसैन सिंह सवार मशी रहमत की, की दरगाह है ये तो बहुत पुराना दरबार है समझ लीजिए तकरीबन हिंदुस्तान का सबसे पहला दरबार यही है इन्हीं के लिए ख्वाजा तरीन नवाज़ सरकार ने मजीने जैसी जाकर को छोड़ा इन्हीं के दरबार से ये दरख का फल मिलता है ये दिन बहन बेटियों की औलाद नहीं होती है औलाद होकर मर जाती है लड़की लड़कियों से लड़का नहीं होता है इसको नीयत करके खाना पड़ता है इसी फल को खाने से राजा महाराजा बादशाह को औलाद हुई लेकिन मशहूर तब से हुआ जब से सरकार ने हिजड़े को औलाद दिया जादू के पत्थर से एक घंटे की दूरी पे उसके पर उसकी लड़की की खबर मौजूद है इसी पेड़ के पल से सरकार ने मेरा ने हिजड़ी को औलाद दिया मीरा सैयद सैदाद सरकार ने ही आजादी के पत्थर को अपनी दोगुनी का इशारा देकर रोका यहीं पीछे में गंजी सईदा की है सरकार के बारह हज़ार फौज जो छिपाही है सब वहीं पर ही शहीद है और उसी जगह पे घोड़े का टाप भी मौजूद है जिससे काल लाग के लोग आवाज़ देते तो हैं उसका आवाज़ आज भी सुना देता है ख्वाजा बजुद्दीन मशदी रहमत जो कि ख्वाजा गई नवाज़ के मुबारक है वो भी सरकार मीरा साहब के साथ में आए आपका मजार भी दरबार के पीछे तरफ गंजी शरीदा में जाए हर धर्म हर मजहब का आदमी सरकारी बारगाह के अंदर आता है सभी की मुरादें पूरी होती हैं क्योंकि शहीदे ज़िंदा हैं अल्लाह की तरफ से लजक खाते हैं इनको ज़रूरत ही सब चादी वालों में बस वा शर्तें के लेने वाला ये हमारे बशीर भाई है इनसे काफ़ी पुरानी मुलाकातें सरकार मीरा साहब इनको और बुलंदियाँ नवाजे और सरकार इसी तरीके से नवाजते रहे और बुलाते रहे आपकी बारगाह के अंदर तो जो जो भी आना चाहे अजमेर शरीफ सरकार की बारगाह में आए और पंजे तने पाक का वास्ता दे के दुआ मांगे सुसुसन मौला हुसैन का वास्ता दे के दुआ मांगे तो इन दुआ नहीं वो अभी खाली दी जाएगी अल्लाम आपने हमको जो मालूम थी आपका बहुत बहुत शुक्रिया और इन आपकी ये खबर लग जाएंगी हम महाराष्ट्र में और पूरे इंडिया तो में आपकी तो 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 ये जो न्यूज़ चैनल है हमारा देखता न्यूज़ चैनल है उसके माध्यम से मीडिया के माध्यम से हम अनु जल्द से जल्द सब जरूरी लोगों को ये मालूम पहुँचाएँगे खबर पहुँचाएंगे जैसे अपना मालूम देंगे मजा बाकी हमारे शरीर राजस्थान में हम आए हैं हमारे सभी सलमान भाई से मुलाकात की है जो मालूम दी है जल से जल इस हमाले को यावल शहरात प्रथमच डॉक्टर स्वप्नील डी खैरनार यांचे मॉडर्न होमिओपॅथी क्लिनिक सुरू झालेले आहे डॉक्टर खैरनार यांना होमिओपॅथीमध्ये दहा वर्षाचा दीर्घ अनुभव आहे त्यांनी होमिओपॅथीने हजारो रुग्ण बरे केलेले आहेत होमिओपॅथीमध्ये पेशंटला आजाराविषयी काय वाटते पेशंटची भीती चिंता त्याला असणारा त्रास व त्या त्रासामुळे त्याच्या दैनंदिनी जीवनामध्ये येणाऱ्या अडचणी त्या समजून घेऊन योग्य उपचार ते करतात डॉक्टर खैनार यांना धुळे येथे एका नामांकित हॉस्पिटलमध्ये त्वचा रोगाविषयी देखील दहा वर्षाचा दीर्घ अनुभव आहे होमिओपॅथीचा कुणालाच साईड इफेक्ट होत नसल्यामुळे व होमिओपॅथीने कुठलाही आजार मुळात सकट बरा होत असल्याने जग होमिओपॅथीच्या दिशेने वाटचाल करत आहे आजच्या काळाची आणि येणाऱ्या काळाची गरज ओळखून यावल शहरातील कृषी उत्पन्न बाजार समितीच्या व्यापारी संकुलात वरील मजल्यावर मॉडर्न होमिओपॅथिक क्लिनिक सुरू झाले आहे तेव्हा या ठिकाणी अपॉइंटमेंट घेण्याची वेळ दररोज सकाळी आठ ते बारा आहे तेव्हा एक वेळ अवश्य भेट द्या मॉडर्न होमिओपॅथिक क्लिनिकला आणि आपला आजार मुळासकट संपवून टाका